बर्ड ट्रैवल्स GSA की जानिब से वक्तन फ़ौक़तन मुख्तलिफ़ एयरलाइंस की मालूमात फ़राहम करने के सिलसिले में प्रेजेंटेशन मुनक़्क़िद किए जाते हैं। इस सिलसिले के तहत एवियन के इश्तराक से रवांड एयर और नेपाल एयरलाइंस पर प्रेजेंटेशन पेश किए गए। होटल बेस्ट वेस्टिन अशोका में मुनक़्क़िदा इस इवेंट में मिस्टर किशोर सेल्स मैनेजर ने रवांड एयर के बारे में ऑनलाइन प्रेजेंटेशन पेश किया, जबकि समी मोहम्मद खान सेल्स मैनेजर बर्ड ट्रैवल्स ने नेपाल एयरलाइंस पर मालूमाती प्रेजेंटेशन ऑफलाइन पेश किया। बर्ड ट्रैवल्स के वाइस प्रेसिडेंट मुकेश शर्मा, जनरल मैनेजर प्रदीप चौहान और सेल्स मैनेजर मनीषा सिंह ने इन प्रेजेंटेशन के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। सिराज अंसारी सरबराह एवियन ने अपना भरपूर ताउन पेश किया। समी मोहम्मद खान सेल्स मैनेजर बर्ड ट्रैवल्स ने शुरका ट्रैवल एजेंट्स का खैर मकदम किया। This is Siraj Ansari here. I am from Avion Holidays. This was a very short notice. We had this session done exclusive by Mr. Sami, very well briefed about the Nepal Airlines and also the other brand which is very new to us, RWANDAIR Air. This is some new product which most of our travel fraternity people need to know about it. And that's right, we are trying to do a lot of promotional activities to reach out to people who can use these services very well. And though it was a very brief session we went through, and we look forward to have more sessions where we can get good in-hand knowledge about the products. So that's exactly what is our concern is. And we did have a very selective travel agents have been invited. That's what I came to know, which has an exclusive tie-up with this brand, which they've been supporting and promoting their respective airlines all this while. So I think we had a very limited people which was selected by the concerned team of Bird. And we look forward for more presentations which can give a more insight information about what is the trend which is happening in the industry. And I really thank and appreciate the efforts what has been done by Mr. Sami. And also Mr. Kishore, who did a virtual presentation which was something very exclusive. I would be happy to have him here in Hyderabad to meet a lot of travel fraternity and share his views on that aspect. Hopefully, let's see, maybe after a few months you would be happy to come here. And thank you, it's a good. बर्ड ट्रैवल्स जो है 1975 31 मार्च को बर्ड ट्रैवल्स का जो है नींव रखी गई थी, और आज 48 इयर्स जो है ना हमें हो चुके हैं। 48 इयर्स की सर्विसेज हम पैसेंजर्स को दे रहे हैं। और एयरलाइंस की जब बात करें तो काफ़ी सारी एयरलाइंस हमारे साथ जुड़ी हुई हैं, बर्ड ग्रुप के अंडर में हैं, जैसा कि आसियाना एयरलाइंस है, आइसलैंड एयरलाइंस है, फिनेर है, गरुड़ा है, हांगकांग है, मियाट है जो रशिया की तरफ मंगोलिया जाती है, नेपाल एयरलाइंस है, ओमान एयर है, शैंडोंग एयरलाइंस, थाई स्माइल, जजीरा एयरवेज, फिलीपींस, एयर सेशल्स, फिजी एयरवेज, उज़्बेकिस्तान, वियतजेट, ये कुछ एयरलाइंस हैं जो हमारे साथ हैं। और हम काफ़ी पैसेंजर्स को जो ना स्मूथली हैंडल कर चुके हैं। और जितने सेगमेंटेशंस की बात करें हम यहाँ पर सारे तबके के लिए, जैसा कि हम कॉर्पोरेट ट्रैवल को भी जो है ना हम हमारी सर्विसेज देते हैं, कॉर्पोरेट डील्स है हमारे पास, स्टूडेंट वुमेन के लिए फेयर है हमारे पास, स्पेशल बैगेज अलाउंस है, स्पेशल फेयर है, मराइन फेयर्स है। अगर कोई ट्रैवल एजेंसी जो है ना मराइन में डील करती है तो मराइन फेयर्स हमारे पास अवेलेबल है। और जो है विजिटिंग फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स जो मुलाकात करने के लिए लोग जाते हैं तो उनके लिए भी फेयर्स अवेलेबल हैं। पिलग्रिमेज जो होता है, जैसा कि जो है ना हज हो गया, उम्रा हो गया, होली लैंड हो गया, तो इन सभी लोगों के लिए जो है ना हमारे पास एयरलाइंस अवेलेबल है। और हम एयरलाइंस पे जो है ना बॉम्बे से, दिल्ली से, जो है ना आपको हैदराबाद से, इंडिया के सारे जो है ना मेजर सिटीज़ के जो है ना आपको अवेलेबिलिटी मिल जाएगी। और लीजर जो घूमने जाते हैं उनके लिए तो काफ़ी सारे एयरलाइंस अवेलेबल हैं, काफ़ी मौके अवेलेबल हैं, दिल्ली, बॉम्बे से, अहमदाबाद से, कलकत्ता से। और जो है ना वेरी सून कोचिन से भी हमारी जो है ना वियतजेट शुरू होगी। एंड जो लेबर मूवमेंट है हमारा वो भी काफ़ी अच्छा सा लेबर मूवमेंट जा रहा है, और जो है ना काफ़ी सपोर्ट हमारे को मिल रहा है। एंड मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि हैदराबाद ही नहीं बल्कि तेलंगाना के और आंध्रा के और जो हमारे आजू बाजू कर्नाटका और महाराष्ट्र जैसा नांदेड़ है, गुलबर्गा है, तो वहाँ के डिस्ट्रिक्ट पैसेंजर्स और डिस्ट्रिक्ट एजेंट्स भी जो है ना हमारे से टच में हैं।
और आप तमाम का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा और सारे हमारे ट्रैवल फ्रेटर्निटी से यही जो है ना मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ सपोर्ट अस, सपोर्ट करिए हमें, एंड इफ़ यू वांट एनीथिंग please do let us know. We are there, my team is there, Bird Travels is there, Bird Travel, the entire team is there 24/7 to serve your needs and to make your client delight. Thank you so much.